में खुशाम आज के प्रोग्राम में हम पाकिस्तान के चीफ आर्मी स्टाफ जनरल वहीद काकड़ तेईस मार्च उन्नीस सौ सैतीस को पिशावर में एक घराने में पैदा हुए ये कबीला बुनियादी तौर पर बलोचिस्तान के इलाका जोब से हिजरत करके पिशावर में आबाद हुआ था पाकिस्तान बनने में उनके खानदान का अहम रोल है जनरल अब्दुल वीर काकर ने बुनियादी तालीम मकामी स्कूल से हासिल की और मजीद तालीम एडवर्स कॉलेज से हासिल की उन्नीस में पाकिस्तान आर्मी में शमूलियत अख्तियार की और पी ए काकुल से ट्रेनिंग मुकम्मल करने के बाद पांच फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट में बतौर सेकंड लेफ्टिनेंट शामिल हुए उन्होंने उन्नीस की जंग में शालकोट सेक्टर में दुश्मन का सामना में बतौर मेजर एक ब्रिगेड में ड्यूटी से अंजाम दी दोनों जंगों में उनका शानदार जंगी खदमात है जंग के बाद मेजर वहीद काकर साहब को कैनेडा के कमांड एंड का स्टाफ कॉलेज में जाने के लिए मुंतकब किया गया कैनेडा से वापसी पर उसने अपनी तालीम जारी रखी जबकि उसे नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में जाने के लिए मुंतकब किया जहाँ उसने कोईटा में कोर कमान सौंप दी गई थी जब वो उन्नीस सौ तेरान में आर्मी से रिटायरमेंट लेने वाले थे लेकिन उस पर किस्मत की देवी मेहरबान हो गयी उस वक्त के मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिफ नवाजुआ की अचानक मौत ऐसी इंतकाल कर गए नए चीफ ऑफ आर्मी की पर उस वक्त के सदर गुलाम खान और वजी नवाज शरीफ के दरमियान बढ़ गए नवाज शरीफ चाहते थे कि एक ऐसा जनरल चीफ ऑफ आर्मी बनाया जाए जो मुल्क के बजाय उसकी हुकूमत को कंधा देकर रखे और वजीर आजम को डिक्टेशन देने के बजाय वजीर आजम से डिक्टेशन ले। लेकिन ऐसा नामुमकिन था क्योंकि नवाज शरीफ खुद डिक्टेटर के आशीर्वाद से सियासत में लाए गए थे उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ किसी भी कीमत पर सदर पाकिस्तान की जानव से तजी के हक में नहीं थे नवाज शरीफ की फरमायश पूरी करने के, के हिसाब से छठे जनरल अब्दुल वहीद काकड़ को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया गया इस तरह अपने रिटायरमेंट की मनसूबाबंदी में मसरूफ जनरल के लिए कुदरत ने एक नया सफर लिख रखा था बिल आखिर उस वक्त के सदर गुलाम खान ने हारमानी और वजी आजम नवाज शरीफ की तैनात का करकेद काकड़, काकड़ का एक ऐसा ही वाक्य उनकी ईमानदारी दीदा दिलेरी और फरेशनाश के तौर पर याद किया जाता है जिन दिनों में वे स्टूडेंट जनरल थे आर्मी मेडिकल कॉलेज में मयार पर पूरा न उतरने वाले एक नौजवान को दाखिला देने पर इशरार किया गया लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया बताया गया थी। वो इसी पर रहे और उसको दाखला नहीं दिया गया उस वक्त के वजीर आजमिया मोहम्मद नवाज शरीफ ने सदर ईसा खान से वजर आजम को बर्तरफ करने और कौमी व सूबाबलियों को तहलील करने के अख्तियार काड़ा सदर ममल छीनने के लिए कोशिश शुरू कर दी घाट घाट का पानी पीने वाले सदर गुलाम ईसा खान नवाज शरीफ के इरादे पहले ही भांप चुके थे इक्तदार के गुलाम गर्दिशों के पुराने और माहिर खिलाड़ी गुलाम ईस्ाह खान ने वक्त जाया किए बगैर अप्रैल उन्नीस सौ में नवाज शरीफ हुकूमत को करप्शन के इल्जाम के तहत घर भेज दिया और जुलाई में नए इंतखाबात कराने का ऐलान हो गया इसी दौरान अदालत उमा ने नवाज शरीफ के हक़ में फैसला देकर उन्हें फिर से वजी आज़म की कुर्सी पर बिठा दिया नवाज शरीफ के एतम और मिजाज को अदालत ऊमा के फैसले ने आसमान पर पहुंचा दिया सदर और वजी आज़म के दरमियान एक जंगी मैदान सज गया और पूरे मुल्क में सियासी तमाशा उर्ज पर पहुंच गया और ऐसी धमाचोकड़ी मची के सदर और वजे अजम से आईनी भरम ही जाता रहा बली में अख्तियार के नाम पर रेंजर्स और पुलिस में तसादम ने हालात की संगीनी इंतहाई तक पहुँच गई जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे के इस आईनी व कौमी बुहरान में जनरल वहीद काकर ने फैसला कुनदार अदा किया अगरचे उनके पास पूरा मौका था कि वो हालात का अपनी जात के लिए फायदा उठा लेते मार्शला लगा लेते लेकिन तारीख में जनरल वहीद काकर का किरदार बड़ा मुख्तलफ रहा जनरल अब्दुल वहीद काकर का ये किरदार खुद उनके बड़ी फौज के सरबराह के अला तरीन पर करने वाले सदर गुलाम इसा खान के लिए एक बड़े से आर्मी चीफ बनाया, उसने उनके साथ नहीं दिया। इस सारे अमल की खूबसूरती ये थी जनरल वही काकड़ ने किसी ब्रिगेड को हरकत नहीं दी और ना ही डंडा घुमाया लेकिन सदर और वजीर आजम दोनों चुपचाप घर चले गए ये अमल नजरिया जरूरत के तहत इकतदार में गुस्स आने वाले

जनरल अब्दुल वहीद काकर ने नब्बे दिन के मुतन आईनी मुद्दत के अंदर इंतबा करवा दिए दिलचस्प अमर यह था कि इसको किसी ने भी कोर्ट में चैलेंज नहीं किया वो इस लिहाज से मूड फर्द शख्स हैं कि उन्होंने इन वाक के हवाले से कभी भी कोई लब्बे कु की और ना ही इंटरव्यूज की जीनत बने उन्हें अवाम और फौज दोनों में यकसा एहतराम मिला उन्होंने सियासी अफरा तफरी का फायदा उठाकर मार्शल ला लगाया ना ही फौज को किसी संगीन तनाजे में मुलवस होने दिया निहायत दानाई से सूरत हाल से मुल्क को बेहतरी की तरफ निकाले गए पाकिस्तान की तारीख में एक लाजावाल दास्तान छोड़ी इंतबात के नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इकतदार में आ गई मोहतरमा बेनर भुट्टो शफाफ इंतबात कराने पर जनरल वहीद काकड़ का बेहतर एहतराम करती थी सितंबर उन्नीस सौ पचानवे में जनरल वहीद काकड़ ने जमूरत के लिए एक मरतबा फिर उस वक्त अहम किरदार अदा किया जब फौज के अफसरान के एक गुरु ने बे भुट्टो को कत्ल करके इकतदार पर कब्जे का मनसूबा बनाया और यह साजिश हमारे गुमनाम हीरोज आई एस आई और एम आई ने नाकाम बना दी आ जाता है कि ये अफसर मुल्क में इस्लामी लाने की साजिश कर रहे थे उन्होंने शरीयत का भी कर लिया था जिसे नाकाम बना दिया गया उन्नीस सौ छियानवे में पाक आर्मी के सरबराह के तौर पर मुद्दत मुलाजमत पूरी हुई तो वजीर आजम बेनजी भुट्टो और उस वक्त के सदर फारूक लेगारी ने जनरल वहीद काकड़ को मजीद तीन उदे पर काम जारी रखने पर आमादा करने की कोशिश की लेकिन वो न माने इनकार के फैसले से कबिल उन्होंने कोर कमांडर से भी राय मांगी तो उन्होंने भी अक्सर ने मुद्दत मुलाजमत में तोसी कबूल करने का मशुरा दिया उनको दो साथियों की राय मुख्तलिफ थी उनका मशुरा था कि आप ये तोसी ना लें जनरल वहीद काकर ने अपने दो साथियों के राय पर अमल किया वो रावलपिंडी में खामोश जिंदगी गुजारते हैं कभी कभार कहीं उनकी झलक दिखाई दी जाती है जनरल काकर एक शानदार मिसाल के तौर पर आज भी याद किए जाते हैं जिन्होंने तमाम मौाक़े और पेशकश के बावजूद अपने की ज़ात के लिए फायदा लेने से इनकार किया वो एक शानदार फौजी बेहतरीन जनरल एक मोबे वतन पाकिस्तानी के। के दूसरे साथी के, के बजाय रिटायर होकर इज्जत की जिंदगी को तरजीह दी ऐसे ऑफिसर जो दूसरे साथियों के हकूक पर डाका डालते हैं और घर जाना पसंद नहीं करते उनके लिए शायरे मशरक इलाम इकबाल ने क्या खूब कहा है तारे लाहूती

आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल वाले आईकॉम पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके अगर आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो इस नंबर पर वॉइस या वीडियो मैसेज अपने तारफ के साथ भेजें आपके सवालों के जवाब आने वाले प्रोग्राम में शामिल किए जाएंगे पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद